अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। हकीम मोहम्मद मोहसिन रज़ा गोलड़ी एक बार फिर एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको अपने चैनल गोलड़ा दवाखाना में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में छींकें आना के बारे में बताने जा रहा हूँ कि ये छींकें क्यों ज़्यादा आती हैं, इसके असबाब क्या हैं, इसकी अलामात क्या हैं और छींकें ज़्यादा आने का आसान देसी इलाज क्या है। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। इस मर्ज़ में छींकें बाकसरत आती हैं, अगरचा मामूली तौर पर कभी कभी छींकें आना सेहत की अलामत समझी जाती हैं, मगर जब ये शिकायत हद से ज़्यादा हो जाती है तो इंसान को बजाय फ़ायदे के तरह तरह के अलाम व मसाइब में गिरफ़्तार कर देती है। बाज़ दफ़ा धूप में चलने, गर्दो गुबार या किसी तेज़ स्मेल जैसे तंबाकू या मिर्च वगैरह का नाक में चला जाने से बार बार छींकें आती हैं। बाज़ दफ़ा किसी तेज़ किस्म की रतूबत की वजह से नाक की अंदरूनी झिल्ली में खराश पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से बेख्तियार छींकें आना शुरू हो जाती हैं। तो दोस्तों, इसके लिए एक बहुत ही आसान और मुजरब नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ। नुस्खा शेयर करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे हुए बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, चलते हैं नुस्खा के अज्जा की तरफ। नुस्खा के अज्जा आपको अपने शहर के किसी भी करीबी पंसार स्टोर से बआसानी मिल जाएंगे। तो दोस्तों, नुस्खा के अज्जा के नाम और वज़न नोट कर लें। सबसे पहले नंबर पे हमारे पास है उस्तु खुद्दूस। ये देखें, उस्तु खुद्दूस, इसका वज़न आपने लेना है 100 ग्राम यानी 10 तोला। ये देखें, इसका वज़न 100 ग्राम। इसके बाद हमारे पास है रेवन चीनी। ये देखें, ये रेवन चीनी को आप अच्छी तरह से देख लें। बाज़ औक़ात पंसार वाले रेवन खताई एक होती है वो भी दे देते हैं, लेकिन आपने ये देखें इसकी शक्ल, आपने यही रेवन चीनी ही ख़रीदनी है। इसका वज़न आपने लेना है 5 तोला। इसके बाद हमारे पास है फिलफिल स्याह। ये देखें, काली मिर्चें, इसका वज़न आपने लेना है 2 तोला। तो दोस्तों, ये तीनों चीज़ें ख़रीदने के बाद इनको अच्छी तरह से साफ़ कर लें। उस्तु खुद्दूस में और किसी चीज़ के भी तिनके वगैरह होते हैं, इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद इन तीनों चीज़ों को अलग-अलग से कूट छान कर सफ़ूफ बना लें। जब ये सारी चीज़ें सफ़ूफ बन जाएं तो इनको आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये आपका सफ़ूफ तैयार हो गया। इसकी मिकदार खुराक 2 ग्राम सफ़ूफ सुबह, दोपहर और शाम खाना खाने के बाद नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह दोस्तों, पहली खुराक से ही आपको फ़ायदा महसूस होगा। तो दोस्तों, इसके साथ ही हकीम मोहम्मद मोहसिन रज़ा गोलड़ी को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।